और लाड लो क्या कहे जो आई होप बढ़िया गेला। तो गाइस मैं भी कहे जो बार सोर उठी हूँ और पापा को जस्ट बार बार फोन है कि बेटी मंडी में जा रही आज। कौन को पापो फिर कहीं करते रहो गाइस मैं जा रही हूँ अपनी कोठी पर मटर तोड़ बागा कट्टा लोड हो ट्रोली में और आप फिर ट्रोली लेट चलना बेगस मतलब मैं पास में गाइस मैं निकल को जो करा हूँ। अब देखा कोठी पर जा और आप ट्रैक्टर लोडिंग में खड़ो जाए। अब बिम कट्टा लोड कर और फिर बेगस मंडी में चलना। तो अपने ब्लॉक कमान बढ़ा रही जो देखो यहाँ का गिला जा अपना टूटा फूटा गाँव वाला। गाइस मैं आधा रास्ता घुमाने आगो और यहाँ बाहर टाइम हो 3 बजे कुछ मिनट होगी दोपहर बाद की। फिर भी हम आलो सर्दी तत्ती भयंकर लागे गाड़ी पे चालू नजर हो और काय करा मंडी तो चाहता सी तो आज शाम मंडी दिख आपने गाइस एक वो बड़ी नेट शॉर्ट के लो भी जाओ जे भी यहाँ माने खेता के माने और अब भी मैं कौन जाऊँ भी माने कहीं से कच्चा हो से पूरे का पेट टूट डरे हो जो बेगा मान फाल तुम परेशान हो आप कर कहता हूँ डायरेक्ट ई रोड पर आदमी ले ली बट फिर ई रोड सीधा पर डायरेक्ट टेट लेर बेग जाओ ना ब्याह खेता कमाने भी जहाँ से गेल तो जा पाते पर आप फिर नहीं जाओ अब डायरेक्ट सीधे बाईपास रोड जाए अपने भी रोड पर जाओ ना। अब आप पूछ कर अपना खेत कमाने वो बुढ़ा देखो अपना है मटर टूट रहा है अपना जो कहूँ से अब ट्रॉली लोड करा दें कत्ता का कट्टा भरिया जाए फिर था मिला। बैठो आले अपने आदमी मटर तोड़ रहे जाला आदमी लाग मिला से खेत कमाने मतलब हाल यहाँ लोडिंग कौन कर बला गया तो मैं थोड़ा रोड पर घूम बूम बना गया थोड़ा घूमे और यार बड़ा कहीं करला थोड़ी देर बाद में लोडिंग करला फिर अपन लोडिंग कर फिर चला मंडी तो बाहर तासु लोडिंग करते बड़ा मिला था बाहर थोड़ा यहाँ फ्रेश माइंड कर बना गया रोड पर घूम बन बैठो अब ये जगह तो कट्टा लोड कर लिया अपने पड़ोस में जाएगा 2-4 कट्टा कर लिया कट्टा और बस आपने कोटी को 4 बड़ो लोड करके देखो बड़े तना आदमी नहीं जो बड़े तोड़ रहे आपने मटर लगभग में तोड़ लिया। अब बस 4 बड़ों आपने टोली लोड कर नीचे और फिर निकलेंगे आप। गाइस ये अपने ट्रॉली लोड करने लग गए हैं। अब इनको लोड करके फिर निकलेंगे मंडी और देखो शाम भी होने वाली है इधर अपने को निकलते निकलते अंधेरा हो जाएगा। गाइस देखो हम मंडी में आ चुके हैं अपना ट्रैक्टर लगा चुके हैं यहाँ पे और भी यहाँ पे ट्रैक्टर बहुत सारे खड़े हैं आपको दिख रहे होंगे। अब यहाँ पे अभी अपन भाव फिक्स करेंगे और फिर अपने ट्रॉली को लोडिंग करेंगे। यहाँ पे देखते हैं देखिए अभी क्या भाव लगता है अपने यहाँ पे और भी काफ़ी सारे ट्रैक्टर खड़े हैं उधर लास्ट तक भी ट्रैक्टर खड़े हैं उधर आपको दिख रहे हो तो और इधर भी बहुत सारे ट्रैक्टर खड़े हैं इधर भी। मान लो अपने को क्या करना होता है कि यहाँ पे ट्रॉली ला के खड़ी कर देते हैं जो भी लेनदार होते हैं वो आके उसका भाव ताव करके उस ट्रॉली को अपने पास यानी कि अपन खुद खरीद लेते हैं वो। तो अभी देखिए हमारी ट्रैक्टर वहाँ पे खड़ा है अभी तक उसके पास में मतलब 1-2 जने आए हैं पर उन्होंने
अपने उनका भाव सही नहीं लगा, जिस कारण हमने क्या उनको अपने माल नहीं दिया। और अभी जैसे कोई भी यार ये मान लो बार भाव लगा जा लोग, तो फिर भी आप अपनी ट्रॉली खाली कर देना। अब देखा ट्रैक्टर खड़ो जा अपने कती देर बाद से कोई आ जाए बड़ी सी कोई भाव ताव लगा जा जाए। तो फिर देखो गाइस यहाँ पे भयंकर जाम लग चुका है, ये ट्रैक्टर यहाँ पे बीच में फंस गया है। अब इसको बाहर निकालने के लिए अपन ने अपना ट्रैक्टर थोड़ा पीछे किया है, बट फिर भी वो ट्रैक्टर को निकल पा रहे आगे ने। अब देखो देखा कहीं करे जाए। गाइस अब जाके ट्रैक्टर को निकाल रहा है, देखे अब इसका निकल जाए तो अंदर सही है कौन डाला कोई कौन डाई मारो को मार तो खराब। अब बड़ा खोल दी ट्रॉली और देखा डीजल पर डीजल को नहीं परसेंट ही। अब कहीं से आज तो ट्रॉली वापस से आ ली, कोई बढ़िया भाव कौन लगी जो कहीं करान देर मंडी में। देखो आज भी अंदर ही भीड़ से जी कारण से अपना सही भाव कौन लागू है तो कहीं करा उल्टा लेट जाते ट्रॉली लेट देगा। काल ले रहा ना एक साथ, काल का मतलब 7.5 मुझे तोड़ ला जो कट्टा ने, और आज काल एक साथ ले रहा ना फिर बड़ा लेने का डीजल और फिर चला बिल्कुल लगानी जाए ले हमारा बिल्कुल बिल्कुल। आदेश करो अपनी ट्रॉली उल्टी लिया है बड़ा कहीं जाए अपनी ट्रॉली अनलोडिंग को पैसा बता दी हूँ मैं। अपने मंडी का माना है बहुत सही नाराज बहुत चल रहा हूँ। ट्रॉली ने अपने 12 माह और वापस आखिरी कर दिया। अब देखा फिर काल और कटा लेट जाना, बाकी शायद अपना मटन दोबारा लेट जाना, फिर काल लेकर ट्रॉली बड़ा अनलोडिंग कर ला। अब बार तो मैं लेट जो वापस करा फिर तरसों काल मिला अपना नेक्स्ट ब्लॉक में।